हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ देसी काढ़ा। कितनी भी सर्दी जुकाम हो, बदन टूट रहा हो और बहुत सारी मेडिसिन्स करने के बाद भी आपका सर्दी जुकाम ठीक नहीं हो रहा है, तो ये देसी काढ़ा सिर्फ एक बार पीने भर से आपका सुबह तक पूरा सर्दी जुकाम ख़त्म हो जाएगा। और बहुत ही इफ़ेक्टिव होम रेमेडी है। बच्चों से लेके बूढ़ों तक किसी भी एज ग्रुप के लोग इसे ले सकते हैं। पूरी तरह से हर्बल है, प्योर है। तो चलिए देखते हैं इस काढ़े को कैसे बनाना है। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को, जिसका नाम है संगीत स्टे फिट लुक यंग। और सब्सक्राइब करने के बाद एक बेल आएगी, उसको प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपको मेरे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे और मेरा कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। और ये सब बिल्कुल फ्री है। तो चलिए देखते हैं कि हमें काढ़ा कैसे बनाना है। काढ़ा बनाने के लिए घर में मिलने वाले आसान चीज़ों से ही हमें काढ़ा बनाना है। इसके लिए लिए हैं 8 से 10 पत्ते ताज़े तुलसी के। और तुलसी के पत्ते ना हो तो तुलसी के सूखे पत्ते भी ले सकते हैं, ताज़े ना मिले तो। और 1 इंच कुटा हुआ या फिर ग्रेटेड जिंजर, 2 बे लीव्स जिसे हम तेज पत्ता बोलते हैं, 1 छोटी इलायची हल्की सी क्रश की हुई, 3 से 4 लौंग और 3 से 4 काली मिर्च, ये हमें चाहिए। साथ ही इसके साथ हमें चाहिए आधा छोटा चम्मच हल्दी और आधा छोटा चम्मच चाय पत्ती। जो हल्दी होती है वो एंटीबैक्टीरियल होती है और एंटी इन्फ्लेमेटरी होती है। साथ ही साथ ये सर्दी जुकाम को ठीक करने में और बॉडी पेन को दूर करने में बहुत ही अच्छी होती है। और जो चाय है वो एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होती है, इसीलिए ये आपके कफ को बहुत हद तक अच्छा करती है। तो 1 लीटर पानी ले लेंगे और उसे मीडियम आंच पर गैस पे रख देंगे। उसके अंदर एक एक करके सारी चीज़ें, जैसे चाय पत्ती, अदरक, तुलसी के पत्ते, ये सब चीज़ें डाल देंगे और मीडियम आंच पर अच्छे से उबलने देंगे। कम से कम 15 से 20 मिनट तक मीडियम आंच पर इसे उबलने देंगे। और जब पानी आधे का आधा रह जाएगा, मतलब 1 लीटर पानी 250 ml बचेगा, तब आपको ये काढ़ा बनकर तैयार हो जाएगा। और ये काढ़ा बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, बहुत ही इफ़ेक्टिव है। और सर्दी खांसी में मैंने देखा है, मुझे सर्दी जुकाम हो गया था तो मेडिसिन लेके इतना इफ़ेक्ट नहीं पड़ता है फ्रेंड्स, लेकिन इस काढ़े को ले लेने से आपकी सर्दी जुकाम, बॉडी पेन और जो सिर दुखता है, सिर भारी भारी रहता है, नाक बंद रहती है, सारी प्रॉब्लम सॉल्व आउट हो जाती हैं। तो ये देखिए 20 मिनट के बाद ये पानी उबल उबल के कट के आधे का आधा रह गया है। अब ये हमारा काढ़ा बन के तैयार हो चुका है। तो इसको हमें छान कर ले लेना है। अगर आप एडल्ट हैं, बड़े हैं उम्र में, 15 साल से लेके 65 ईयर्स की एज में है या उससे भी एबव है, तो आपको 1 ग्लास भर के पीना है। और अगर छोटा बच्चा है तो आधा कप पी सकता है। और इसे पी लेने के बाद एक मोटा कंबल ओढ़ के सो जाइए 1-2 घंटे। खूब स्वेटिंग होगी, पसीना आएगा और आपका सारा का सारा जो सर्दी जुकाम है वो पूरा ठीक हो जाएगा। और ये आप रात में पिएं तो ज़्यादा इफ़ेक्ट करेगा, ताकि रात भर आप आराम से सो पाएंगे। तो ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा। और ये बहुत ही अच्छी होम रेमेडी है, देसी काढ़ा है ये हमारे इंडिया का। तो ज़रूर इसे ट्राई कीजिएगा और अच्छा लगे तो मेरे साथ इसके रिज़ल्ट ज़रूर शेयर कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। और बने रहिए मेरे चैनल के साथ और अपने आप को ट्रांसफॉर्म कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलती हूँ अगली बार। बाय।